अपना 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 ऐसे हाथ आगे करके एक शपथ लेते हैं अभी। अच्छा, ओके। हाँ। ठीक हाँ। है। चलो बोलो कि मैं आज के बाद किसी भी मोबाइल फोन की अनबॉक्सिंग नहीं करूंगा। मैं आज के बाद किसी भी मोबाइल फोन की अनबॉक्सिंग नहीं करूँ। और अगर अनबॉक्सिंग करता हूं और उसके बाद मेरे चैनल के साथ में कुछ भी ऐसा वैसा हो जाता है तो ये सब मेरी खुद की जिम्मेदारी होगी। और अगर मैं ऐसा करता हूँ और चैनल के साथ कुछ भी हो जाता है तो ये सब मेरी खुद की जिम्मेदारी होगी। बस अभी हम सेफ हैं भाई, अभी टेंशन क्या है। सर बस लेकिन मैंने करो ना अनबॉक्सिंग, ऐसे खूब करो पैर पे खूब वो करो। मार हाँ। रखा है, क्रॉस मार रखा है। अरे भाई उनसे कुछ नहीं होता, सीधा अटैक आएगा रशिया से, देखो।